मुझे जो है पिछले 4-5 सालों से सर्दियों में एलर्जी होती थी। सर्दी में बहुत तेज़ खाँसी आती थी और इसका काफ़ी इलाज कराने के पश्चात भी इससे मुझे कोई रिलीफ़ नहीं मिला। काफ़ी जगह इलाज कराया, अपने गाँव से लेके ताराग्राम, छिबरामऊ, कन्नौज, कानपुर तक काफ़ी जगह इलाज कराने के बाद भी मुझे इससे कोई आराम नहीं मिला। हमारे गाँव में ग्लोबल होम्योपैथिक क्लिनिक खुला। यहाँ डॉक्टर साहब से हमने संपर्क किया। यहाँ डॉक्टर साहब को हमने समस्या बताई कि एलर्जी में सर्दियों में एलर्जी हो जाती थी, बहुत खांसी होती थी। डॉक्टर साहब के यहाँ हमने 1 महीने इलाज कराया। हमारी एलर्जी मुझे बहुत हद तक लाभ मिला और हमारी सर्दी खांसी लगभग ना के बराबर है।